Hello everyone, hope you're doing well. I'm back with one new idiom for you. Our today's idiom of the day is to hit the hay. To hit the hay, which means to go to bed. To go to bed, yani ki sone ke liye jana. Sone ke liye jana. To agar aap kehna chahte ho ki main aksar 10 baje sone jata hu, to is sentence ko English mein aap kahoge, I usually go to bed at 10 o'clock. I usually go to bed at 10 o'clock. इस idiom के साथ इस sentence को आप कह सकते हो, I usually hit the hay at 10 o'clock. I usually hit the hay at 10 o'clock. Let's see one more example. अगर आप किसी से पूछना चाहते हो कि आप कितने बजे सोते हो, तो आप कह सकते हो, At what time do you go to bed? At what time do you go to bed? और इसे इस idiom के साथ आप कह सकते हो, At what time do you hit the hay? At what time do you hit the hay? और एक example देखते हैं. अगर आप कहना चाहते हो कि मैं बहुत थका हुआ हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि मैंने अब सोने के लिए चले जाना चाहिए. मैं बहुत थका हुआ हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि अब मैंने सोने के लिए चले जाना चाहिए. इस सेंटेंस को इंग्लिश में आप कहोगे, आई एम वेरी टायर्ड, आई थिंक नाउ आई शुड गो टू बेड. आई एम वेरी टायर्ड, आई थिंक नाउ आई शुड गो टू बेड. इस idiom के साथ इस सेंटेंस को आप कह सकते हो, आई एम वेरी टायर्ड, आई थिंक नाउ आई शुड हिट द हे. आई एम वेरी टायर्ड, नाउ आई थिंक आई शुड हिट द हे. एंड वन लास्ट एग्जाम्पल, अगर आप कहना चाहते हो कल सुबह मुझे जल्दी उठना है, तो अब मैं सोने के लिए जा रहा हूँ. कल सुबह मुझे जल्दी उठना है, तो अब मैं सोने के लिए जा रहा हूँ. इस सेंटेंस को इंग्लिश में आप कहोगे, टुमारो आई हैव टू वेक अप अर्ली, नाउ आई एम गोइंग टू गो टू बेड. टुमारो आई हैव टू वेक अप अर्ली, नाउ आई एम गोइंग टू गो टू बेड. इस सेंटेंस को इस idiom के साथ आप कह सकते हो, टुमारो आई हैव टू वेक अप अर्ली, नाउ आई एम गोइंग टू हिट द हे. टुमारो आई हैव टू वेक अप अर्ली, नाउ आई एम गोइंग टू हिट द हे. सो गाइज, आई होप यू अंडरस्टैंड, हिट द हे मीन्स टू गो टू बेड, सोने के लिए जाना. सो इफ यू लाइक दिस वीडियो, प्लीज लेट मी नो द कमेंट बॉक्स. फॉर मोर वीडियोज लाइक दिस, फॉलो मी इन इंस्टाग्राम, सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल. डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आइकॉन. थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग. बाय फॉर नाउ.